बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। तो हेलो गाइस, वेलकम माय चैनल। और वीडियो की स्टार्टिंग में जो वीडियो देखे रावण हुआ अभी भी डिस्प्ले पे शो हो रहा था गाइस। ये जो वीडियो है गाइस बहुत ही ज्यादा टिकटॉक पे वायरल हुई गाइस। ये सॉन्ग पे, ये अंश पंडित जी का सॉन्ग है गाइस, जो बहुत ही ज्यादा टिकटॉक पे अभी ट्रेंड पे चल रही है। इस सॉन्ग पे अभी इस टाइप का वीडियो, इतना ज्यादा वीडियो वायरल हो रही है गाइस कि क्या बताऊं। आप भी अगर इस टाइप का वीडियो को बना के डालते हैं तो उम्मीद है आपका भी वीडियो वायरल होने का चांसेस है, बहुत सारा लाइक्स फैन फॉलोअर्स का आने का चांसेस है। तो गाइस ये जो वीडियो है गाइस डीएसएलआर से शूट करके कंप्यूटर द्वारा वीडियो को बनाई गई है गाइस। और मैं जो बनाया हूँ देख सकते हैं गाइस, वीडियो ये मोबाइल से, मेरा फोन से बनाया गया है, जो मैं फोन यूज करता हूं। तो अगर आपका भी पास डीएसएलआर नहीं है, फोन है, तो इस वीडियो को जरूर से देखना। इस टाइप का वीडियो बनाने के लिए, इतना अच्छा क्वालिटी के साथ अगर वीडियो को बनाना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखना गाइस, क्योंकि मैं आज ऐसे ऐसे ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप एडिटिंग में वीडियो को शूट करके इस टाइप के वीडियो को बना सकते हैं गाइस। और गाइस इस टाइप का वीडियो को बनाना भी बहुत ईजी है। तो इसी का वीडियो का ट्यूटोरियल में इस वीडियो में बताने वाला, तो वीडियो को एंड तक देखना अगर इंटरेस्टेड हो तो। और लाइक कर दे, भी हमारे चैनल पे पहली बार जुड़े तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल करके प्रेस करना गाइस। और एक चीज मैं बताना चाहूंगा गाइज, अगर मेरे चैनल में आप पहले से सब्सक्राइब करके रखें तो प्लीज एक निवेदन है आपसे गाइज कि मेरे चैनल में कुछ प्रॉब्लम के कारण मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन अब तक नहीं मिल रहा है। कल से गाइज तो कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, जिसे मैं सुधार कर चुका हूँ। अब आपसे एक ही निवेदन है कि आप अगर मेरे चैनल को पहले से सब्सक्राइब करके रखें तो आज सब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब कर लो, उसे ऑल करके और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि अब मैं जब भी वीडियो को डालूं तो लेटेस्ट वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन अब तक मिल जाए। तो चलिए गाइज, इतना करने के बाद आपको नेक्स्ट में प्रोसेस बता रहा हूँ कि आपको वीडियो को किस टाइप से शूट कर लेनी है। तो चलिए गाइस, मैं दिखाता हूँ मोबाइल स्क्रीन पे। तो गाइज आपके मोबाइल में ओपन कैमरा को ओपन कर लेना गाइज, और ओपन करने के बाद इस टाइप से ट्राइपॉड पे लगा के बैकग्राउंड में म्यूजिक प्ले करके इस टाइप से एक्टिंग करके शर्ट को फेंक लेना है गाइज। और फेंकने के बाद इस टाइप से कुर्सी पे बैठ जाना, और जिस साइड में आप शर्ट को पहले फेंके हैं गाइज उस साइड में आपको जाके फिर से शर्ट को उसी एंगल में खड़ा होकर ऐसे पहन के खड़ा हो जाना है। पहन के खड़ा होकर इस टाइप से एक्टिंग कर लेना गाइज। फिर आपको क्या करना है, शर्ट को ऐसे खोल के गाइज सेम कैमरे को हिलाना नहीं है गाइज, और इसी टाइप से दूसरा साइड में जाके शर्ट को फिर से पहन लेना है, दूसरा वाला शर्ट को गाइज इस टाइप से पहन के गाइज। और फिर से आपको नॉर्मल से एक्टिंग कर लेना, कुछ इस टाइप का दिखा रहा हूँ गाइज, नॉर्मल से एक्टिंग कर लेना। तो गाइज वीडियो को जिस टाइप से मैंने शूट करने के लिए कही थी उस टाइप से शूट करके आपको करना क्या है कि प्लस वाला आइकन को टच करना, 9:16 वाले रेशियो को लेना और वीडियो को इंपोर्ट कर लेना। तो गाइज जैसे कि मैंने पहले ही वीडियो को इंपोर्ट करके रखी हुई है, ये रहा गाइज वीडियो। और मेरा वीडियो कुछ इस टाइप से था, मैंने एक्स्ट्रा पार्ट को भी बहुत सारा कट कर लिया गाइज, जो शर्ट पहन के खोल रहा था, ताकि आप लोग का टाइम वेस्ट ना हो और आप लोग इस वीडियो को आसानी से समझ सके। तो गाइज जैसे कि मेरा वीडियो का पार्ट कुछ इस टाइप से स्टार्ट होता है गाइज, यहाँ से मैं थोड़ा बहुत तो फिर भी एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेता हूँ गाइज। इसके बाद गाइज यहाँ से नॉर्मली से ये, तो इस वाले हिस्से को स्टॉप करना है गाइज, इस वाले हिस्से को स्टॉप करना है कैंची की मदद से। जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको कट कर लेता हूँ गाइज, और वीडियो मेरा कुछ यहीं तक है। तो इस वाले हिस्से को आप क्या करना है गाइज, थोड़ा कट कर लेता हूँ, स्प्लिट टू प्लेट करके इसको थोड़ा सा स्लो कर देता हूँ ताकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए। और उसके बाद गाइज आपको लेयर वाले ऑप्शन पे जाना, मीडिया वाले ऑप्शन पे जाना। मेरे वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा वीडियो का लिंक भी रहेगा। उसको करना क्या है कि आपको यहाँ पर लाना है गाइज, और इसका जो साउंड को है एक्सट्रैक्ट कर लेना, ऑडियो को एक्सट्रैक्ट कर लेना, क्योंकि इसी ऑडियो की मदद से आपको इस वीडियो को उतना ही लंबा बनाना भी है। तो जैसे कि देख सकते हैं गाइज, मेरा ऑडियो कुछ इतना दूर तक है, वीडियो मेरा छोटा पड़ जा रहा है। तो आपको नॉर्मली से क्या करना है गाइज कि इस वीडियो को और थोड़ा सा स्लो मोशन में दे देना है। ये तो इस टाइप से करने के बाद गाइज, इतना करने के बाद गाइज जब इतना हो जाए तो इधर आपको जो एक्स्ट्रा पार्ट है गाइज, मतलब ये वाला हिस्सा है गाइज, जहाँ पर आप शर्ट पहन के खड़ा हो जा रहे हैं, तो वहाँ पर आपको वीडियो को ले आना है गाइज। अब यहाँ से जो आपको जहाँ तक एक्टिंग कर रहे हैं इस वाले हिस्से में, वहाँ तक आपको यहाँ पर रख लेना है ये। तो यहाँ पर स्टॉप करना है कैंची की मदद से गाइज, स्प्लिट टू प्लेट कर लेना। और इसको क्या करना है, 3 डॉट पर टच करना, डुप्लीकेट लेयर कर लेना। इस वाले वीडियो को करना है क्या, डिलीट कर लेना, और इसको ठीक है इसी हिस्सा पे लगा लेना गाइज। और इसको करना क्या है कि इसको वाला इस वाला वीडियो को टच करना, और यहाँ ऊपर में जो ये ऑप्शन दिख रहा है इसका वाला टच करने के बाद गाइज ये वाला जो कोना वाला पे आप देख रहे हैं रेड कॉर्नर का जो ऑप्शन आ गया, इस पर टच करके यहाँ जो एरर दिख रहा है गाइज, इस एरर को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है वीडियो के मुताबिक गाइज। तो इस टाइप से आपको भी एडजस्ट कर लेनी है। और वीडियो को लगाना कहाँ से वो चीज़ ध्यान देना कि जहाँ से मैं शर्ट को फेंक रहा हूँ ऐसे
उसी पोजीशन से आपको लगाना है। तो इसमें इन एनिमेशन में डाल देना है गाइज, क्या देख लेना गाइज, ध्यान से देखना गाइज। ये पॉपअप वाला लगा के इसको एकदम 0 सेकंड पे रख देना है, लगभग 0.1 सेकंड पे। और इसको थोड़ा एक बार चला के देखता हूँ, तो थोड़ा आगे करके लगा लेता हूँ। इस टाइप से एडजस्ट कर लेनी गाइज आपको। तो ये हो गया। और इधर वाला हिस्सा, तो इधर वाला हिस्से के लिए गाइज जो इधर का एक्स्ट्रा पार्ट है इसको पहले कट ही कर लेता हूँ यहाँ से, इस वीडियो का, लेयर वाला वीडियो का। अब जो आपने इस वाले ब्लू शर्ट वाले मैंने जैसे कि पहना हूँ गाइज, तो यहाँ से आपको जैसे कि इस वाले हिस्से को लेना है। तो इसका आगे वाला हिस्सा को मैं कट कर लेता हूँ, ट्रिम टू लेफ्ट हैंड प्लेट, और इसका वाला वीडियो को टच करके गाइज 3 डॉट पे टच करता हूँ, डुप्लीकेट लेयर कर लेता हूँ। इसके बाद ये वाला वीडियो को डिलीट करके इस लेयर वाला वीडियो को आगे लाके यहाँ पर ठीक उसी तरह एडजस्ट कर लेनी है गाइज। यहाँ पर ठीक उसी तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में जाके ये वाला जो 6 नंबर वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसको लगा के गाइज इसको एडजस्ट कर लेनी है इसी स्टेप से। तो एडजस्ट कर लेने के बाद गाइज इसमें इन एनिमेशन सेम रख देना गाइज, जो उसमें रखे पॉपअप वाला 0 सेकंड पे। तो यहाँ पर भी आपको एडजस्ट कर लेना है कुछ इस टाइप से कि जहाँ से आप वो मतलब मैं शर्ट फेंक रहा हूँ वहीं से आपको लगाना है ये वीडियो, ताकि स्मूथली लगे दिखने में। थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है गाइज कुछ इस टाइप से, तो अब बिल्कुल सही लग रहा है। तो इसमें आप देख रहे हैं गाइज मेरा थोड़ा सा ये दिख रहा है, यहाँ थोड़ा भी इस टाइप से अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है ऐसे एडजस्ट कर लेना थोड़ा बहुत। तो इसे एडजस्ट कर लेता हूँ गाइज। अब देखिए गाइज प्रॉपर्ली एडजस्ट हो चुका है। ये वीडियो कुछ इस टाइप से लगेगा गाइज, चला के दिखाता हूँ कुछ इस टाइप से। ये तो वीडियो मेरा 50% तैयार हो चुका है गाइज। अब मैं नेक्स्ट दिखाता हूँ कि जो आसमान में चील कौवा उड़ रहा था गाइज वो कैसे लाना है गाइज, और वीडियो को थोड़ा HD क्वालिटी में कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को पहले एक्सपोर्ट कर लेना। तो मैं एक्सपोर्ट कर लेता हूँ गाइज। वीडियो एक्सपोर्ट हो जाए तो फिर से आपको प्लस वाला आइकन को टच करना, 9:16 वाले रेशियो को लेना है, मीडिया वाले ऑप्शन पे जाना है और वो एक्सपोर्ट हुई वीडियो को यहाँ पर लाना है। तो जैसे कि मैंने ले आया गाइज, ये देख सकते हैं वीडियो को। तो अब आपको क्या करना है, इस वाले वीडियो को टच करना है, ऐसे टच करना गाइज, और यहाँ पर आपको कलर फिल्टर में जाना है गाइज। कलर फिल्टर में जाके विविड वाला ऑप्शन पे ये आपको लगा लेना है, इसी को लगाना है गाइज। आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ, फिल्टर में ऑप्शन पे जाके विविड में V05 को लगा लेनी है गाइज। अब आपके वीडियो के अनुसार आपको फिल्टर एडजस्ट कर लेनी है। आप हो सके तो आपको ये फिल्टर अच्छा नहीं लगे तो इस टाइप से एडजस्ट कर लेना। थोड़ा यहाँ कलर एडजस्टमेंट में भी एडजस्ट कर लेता हूँ गाइज, ऊपर नीचे हो रही है थोड़ी। तो ये थोड़ा आप देख रहे हैं वीडियो के क्वालिटी में क्या क्या डिफरेंस आया, आपको खुद से पता चल रहा है गाइज। तो कितना HD क्वालिटी का लग रहा है गाइज, यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा HD क्वालिटी का लग रहा है। अब जो चील कौवे के आ रहा था गाइज वो वाला वीडियो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, उसको डाउनलोड कर लेना। और उसके बाद लेयर वाले ऑप्शन पे जाना, मीडिया वाले ऑप्शन पे जाना, और उस वीडियो को मैं ले आता हूँ यहाँ इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो ये रहा चील कौवा वाला वीडियो गाइज। सबसे पहले इसका जो आपको क्या कहता है, कॉर्पिंग वाला ऑप्शन पे जाके इसको सिर्फ आसमान को कॉर्प कर लेना है गाइज, और इस पर मास्क को ऑन कर देना। इसको थोड़ा सा मास्क फेदरिंग को ऑन करके इसको इस टाइप से कर लेना। उसके बाद गाइज वीडियो को लास्ट तक करके जितना दूर वीडियो उतना करके इसको कट कर लेना, ट्रिम टू राइट प्लेट करके इस वीडियो को थोड़ा ऊपर की ओर करके इतना करना है गाइज। इतना करने के बाद आपको नीचे जाना है ब्लेंडिंग में गाइज, ओवरऑल या डार्कन वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर लेना गाइज। अब मेरा जो वीडियो कुछ इस टाइप से बन जाएगा, जैसे कि मेरे वीडियो पे आपने देखा था स्टार्टिंग में। सॉन्ग के साथ बहुत ही अच्छा ये मैच हो रहा है गाइज। मैंने जहाज वाला जो पिक्चर उसको ऐड नहीं करके इसको ऐड कर दिया ताकि ये और भी मतलब सॉन्ग के साथ मैचिंग लग रहा है गाइज। तो इस टाइप से करने के बाद आपको जो नेक्स्ट जो मेरा वीडियो सेक कर रहा था वो सेकिंग वाला इफेक्ट लाने के लिए आपको वो टिकटॉक इफेक्ट में ही मिल जाएगा। टिकटॉक में जहाँ आप वीडियो को इंपोर्ट करके जहाँ इफेक्ट वाला सेक्शन होता है वहीं पर ट्रांजेक्शन इफेक्ट मिलता है, वहीं पर सारा सेक वुक सारा कुछ मिल जाएगा गाइज। तो आई होप वहाँ से आप कर लेना गाइज। उसको शेयर वाला ऑप्शन पे गाइज जाके एक्सपोर्ट करके टिकटॉक में पोस्ट कर देना गाइज। इस टाइप का वीडियो में बहुत ही ज़्यादा टिकटॉक पे चल रही है, तो आप उम्मीद है आपका भी वीडियो चल जाए और बहुत सारे लाइक फैन फॉलोअर मिल जाए। तो चलिए गाइज मिलते हैं नए वीडियो के साथ। आई होप वीडियो अपने बनाना सीख चुके हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने फ्रेंडों के साथ। हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल करके प्रेस कर लेना। तो चलिए गाइज मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।